અમદાવાદની સેવન્થ ડે સ્કૂલમાં થોડા દિવસ અગાઉ બે વિદ્યાર્થીઓ વચ્ચે તકરાર થઈ હતી ધોરણ આઠના વિદ્યાર્થીએ શાળાની બહાર ધોરણ દસના વિદ્યાર્થી પર જીવલેણ હુમલો કર્યો હતો જ્યાં સારવાર દરમિયાન તેનું મૃત્યુ થયું હતું આજે શાળામાં વિદ્યાર્થીના મૃત્યુ સંદર્ભે વાલીઓએ હોબાળો મચાવ્યો હતો ત્યારે આ મામલે ક્રાઈમ બ્રાન્ચ દ્વારા તપાસ હાથ ધરવામાં આવી છે स्कूल के प्रति माँ बाप को और पूरे समाज को काफ़ी आक्रोश था उसके ध्यान में लेके स्कूल का घेराव हुआ थोड़ा तोड़फोड़ भी हुई पुलिस यहाँ समय सर पहुँच गई थी और अभी जैसे आप देख रहे हैं धारा सभ्य श्री ने भी अपील की है और फूर्ते बंदोबस्त हमने रखा है अभी स्थिति सामान्य है और शाम के समय अभी बच्चे की अंतिम यात्रा निकलेगी उसमें भी पुलिस पूरी तकेदारी रख रही है लोगों की अपील है कि कायदा व्यवस्था अपने हाथ में ना ले जो भी आपकी मांगनी है वो पुलिस हो या धारा सभ्य श्री हो उसके थ्रू आप आ, हम सरकार तक पहुँचाएंगे और सरकार ने भी अश्योरेंस दी है कि उस उसपे वो जरूर एक्शन लेंगे क्लास टेंथ के दो स्टूडेंट झगड़ा हुआ उसकी वजह से एक स्टूडेंट ने दूसरे को चाकू मार दिया था कल ही पुलिस ने उसमें एफआईआर आई आर दाखिल करके उसमें जो अक्यूज के रूप में आरोपी था तो जो था, पुलिस ने उसको डिटेन कर लिया था मीनवेल रात को ट्रीटमेंट के दरमियान जो इंसिडेंट में पीड़ित बच्चा था उसकी डेथ हो गई है तो उसके परिवार वाले स्कूल में जो बाकी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनके पेरेंट्स और सिंधी समाज के भीड़ यहाँ पे है तो सफिशियंट संख्या में पुलिस की यहाँ प्रेजेंस है ऑलरेडी पुलिस ने मेन अक्यूज को डिटेन कर रखा है और इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ा रहे हैं